क्या अभी क्या शेयर करना है आपको, बोलिए आपको यानी। नमो जी नानम गुरुदेव ने नमस्कार। एम हमणां जे बतायुं ने एवी रीते हमणां ज एक इन्सिडेंट थई गयो छे, 3 महीना पहेलानी ज वात छे। मारा हसबेंड ने वोकल कोर्डमां त्यां मशीन बेसाडेलुं छे तो ए लीक થતું હતું તો હવે બદલવાનું હતું, ઓપરેશન થઈ કરવાનું હતું અને બદલવાનું હતું તો ડૉક્ટર અસિસ્ટન્ટ ડૉક્ટર પહેલાં જોઈ લીધું, જૂનું હતું એ કાઢ્યું તો એમનો જે કાણો હતો એ મોટો થઈ ગયેલો તો અસિસ્ટન્ટ ડૉક્ટર કહે કે હવે એ નવો આવ્યો છે, 30,000 હતો નવો મશીન તો એને બેસાડવાનું હતું તો કે આ કાણો મોટો છે ને એ કેવી રીતે બેસે, અંદર વયો જશે। પછી બીજા ડૉક્ટરને બોલાવ્યો, બીજા ડૉક્ટર આવ્યા, ત્રીજા ડૉક્ટર આવ્યા, હું અમને બહારે બેસાડેલું અને ઓપરેશન થિયેટરમાં લઈ ગયેલા, એટલે 1/2 કલાકનું કંઈક ઓપરેશન હતું। પછી મેઇન જે ડૉક્ટર હતા એમને બોલાવવામાં આવ્યું તો એ ડૉક્ટર આવીને એમણે જે પહેલાં ઓપરેશન કરેલો ને એ ડૉક્ટર આવ્યા અને એ કે આ કેમ થઈ શકે, એના માટે મેં જે નંબર હતો એ નંબરનો જ મેં મતલબ મંગાવ્યો હતો તો આટલો કાણો મોટો કેમ થઈ શકે, હોઈ ન શકે। પછી એમણે પોતે કાઢીને જોયો તો એમને ખ્યાલ આવ્યો કે હા આ તો આવી રીતે છે, તો પછી અમને અંદર બોલાવ્યો, મને હું બેઠી હતી એકલી બારે, અમે 2 જણ ગયેલા ત્યારે, તો મને બોલાવ્યો અંદર, મને કે આવી રીતે આ તે પ્રોબ્લેમ છે, આ 30,000 છે પણ હું હમણાં ખોલું છું એ અને એને બેસાડવા ટ્રાય કરું છું, અગર નહીં બેસે તો એ અંદર વયું જશે, કાઢી નાખીશું પાછું તો એ ફેલ જશે, 30,000 રૂપિયા તમારા 1 સેકન્ડમાં પાણીમાં જશે અને બેસી જશે તો 2 લાખ, પણ મને નથી લાગતું, મારો એક્સપિરિયન્સ 8 વર્ષનો છે ને હું કહું છું કે આ નહીં બેસે તો હવે શું કરવાનું, એનો હવે બીજું ઓપરેશન કરવું પડશે ને બીજા જગ્યાથી ચામડી કાઢીને એને બંધ કરવું પડશે તો એનું મોટો પ્રોસિજર છે ને આજે નહીં થઈ શકે ને આ કાણું ખુલ્લું રહેશે ને એમને ઓલું નળી લગાડવામાં આવશે, હમણાં લિક્વિડ આપ માટે ખાવા માટે લિક્વિડ ફોર્મમાં આપવું પડશે, તો મેં કીધું થોડી દેર બેસો હું તમને જવાબ આપું છું। મારા છોકરાને સનને ફોન કર્યો આવી રીતે છે, પછી મને કાંઈ ના સમજ્યો, હું આવી રીતે કૃપા લેવા બેસી ગઈ ત્યાં અને મારા સન કે હું વિચારીને બોલું છું, પછી શું કર્યું, મને એને ફોન કર્યો કે મમ્મી એમને કહો જે થવાનું હશે તે થશે તમે કરો ને હું ઊભી થઈ, મને પણ એવી રીતે બળ મળી ગયું કે ચલો મારા છોકરાએ પણ કીધું ને મેં કૃપા લીધી છે તો હવે જે થશે એ બરાબર જ હશે, એમ કરીને ઊભી થઈને હું કહેવા ગઈ ડૉક્ટર સાહેબ કે તમે તમારી ટ્રાય ચાલુ રાખો, પછી જે થવાનું હશે એ થશે, અને અંદર ગઈ ડૉક્ટર સાહેબે ટ્રાય કર્યું, અમને બારે બેસાડ્યું, પાછું ટ્રાય કર્યું તો હું ટ્રાય કરું છું અને ટ્રાય કરું ને એકદમ પરફેક્ટ બેસી ગયું, આજે 3 મહિના થઈ ગયા, કાંઈ તકલીફ નથી ને કોઈ પ્રોબ્લેમ નથી, ધન્યવાદ, થેન્ક યુ, આ બધી કૃપા અરિયંત પરમાત્મા સંત પ્રભુ કૃપા સદગુરુ કૃપા માતા પિતાની કૃપા જે કહે છે ગુરુજી એ રીતે જ અમે કરેલી ત્યારે, તો એ જે હશે એ પણ ત્યારે એ બરાબર આવી ગયું, કૃપા બધાની આવી ગઈ સાથે। સો સ્ટેજ 1 ઇઝ વાપસ, યે 7 કૃપા કા નામ, સાતો કા નામ યાદ હૈ, વાપસ બોલતા હું, આપ બોલીએ, ફર્સ્ટ ઇઝ ઈશ્વર કૃપા, સેકન્ડ ઇઝ सिमंदर स्वामी जीवित तीर्थंकर परमात्मा, देखो साथ में ये बोलना है जीवित है, जीवित तीर्थंकर परमात्मा सिमंदर स्वामी और केवली भगवंतों की कृपा, तीसरी कृपा है सिद्ध परमात्मा की कृपा, चौथी है साधु परमात्मा की कृपा, पांचवी है माता पिता की कृपा, छठी है गुरुजन यानी आपको जो भी विषय में जो भी कोई भी ज्ञान देता हो सब गुरु है आपके, कोई भी एनी सब्जेक्ट स्मॉल लिटिल थिंग ऑल्सो जो भी आपको कोई भी सिखाता है सब गुरु है, ठीक है। स्टार्ट रिस्पेक्टिंग देम, स्टार्ट सेइंग थैंक यू टू देम, स्टार्ट सेइंग गॉड ब्लेस यू टू देम, आप ये माइक्रो ये थैंक यू गॉड ब्लेस यू बोलने से बहुत बड़ा पुण्य प्रकट कर रहे हो, बहुत बड़ा पुण्य प्रकट कर रहे हो, और हर घंटे बोलो और दिल से बोलो सदगुरु भगवंत। अगर आपके जीवन में कोई सदगुरु नहीं है, गाइड नहीं है, तो मिल जाएंगे आपको 100% मिल जाएंगे, तो ऐसे सदगुरु भगवंत को थैंक यू गॉड ब्लेस यू, लव यू, थैंक यू गॉड ब्लेस यू, और कृपा करके मुझे आपकी सेवा का मौका दीजिए, ये भूलना नहीं है, ठीक है। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट सातवीं कृपा कौन है,
जगत के सारे जीव अजीव, एक इंद्रिय से लेकर पंचेंद्रिय के सारे जीव, थैंक यू, लव यू, गॉड ब्लेस यू, कृपा करके आपकी सेवा का मौका दीजिए। और फिर सबके पास कृपा मांगनी है आपको, पहले कृपा दो हाँ, और फिर कृपा लो। लेने में क्या करना है, कृपा करो, रक्षा करो, इस सातों को बोलना है, कृपा करो। सब अपने अपने लेवल पर आपकी रक्षा करेंगे, सब अपने अपने लेवल पे आपकी रक्षा करेंगे, ईश्वर अपने लेवल पे, सिमंदर स्वामी अपने लेवल पे, सिद्ध परमात्मा अपने लेवल पे, साधु भगवंत अपने लेवल पे, माता पिता अपने लेवल पे, गुरुजन और गुरु सदगुरु भगवंत अपने लेवल पे, और सर्व जीव अजीव अपने लेवल। यू आर ये 100% हाँ 100% प्रोटेक्शन। कोई भी दिशा से कोई भी आपके ऊपर कोई भी आक्रमण करे तो ये साथ आपको हमेशा बचा लेंगे। हो सकता है कि आक्रमण किसी का सक्सेसफुल भी बन जाए आपके भाग्य के कारण, निकाचित कर्मों के कारण, लेकिन आप गिरोगे नहीं, ये पक्की बात है। आप नहीं गिरोगे, ये बात पक्की है, बस आपको इनको पकड़ के रखना है। हो सकता है देर हो जाए, लेकिन अंधेर जरूर नहीं है, देर हो जाए अंधेर नहीं है। यू हैव टू बी फिक्स्ड, आर यू? हाँ, और बार बार कृपा मांगते रहो, कृपा करो, रक्षा करो, कृपा। जो भी आपको कभी भी भय है तो भय के शरण में मत जाना, चिंता के शरण में मत जाना, शंका के शरण में मत जाना, इनके शरण में आना। कृपा करो, रक्षा करो, कृपा करो, हित करो, कृपा करो, माफ करो। आपके साथ कुछ हुआ है ना, तो ये समझ लो कि आपने कहीं ना कहीं बहुत बड़ी गलती की है, गलती की है, इसी का परिणाम है तुरंत सरेंडर। यस, आई सरेंडर, मैंने गलती की है, अब मुझे बाहर निकलना है, मुक्त करो, मैं गलती स्वीकारता हूं, मुझे मुक्त करो। मालूम है दो देश लड़ते हैं ना, जब दोनों के सैनिक एक सामने आ जाते हैं ना, हैंड्स अप कर देते हैं ना, तो उसके ऊपर अटैक नहीं होता है। यू नो दिस, समझ में है, मालूम है, सबसे बड़ा दुश्मन है, फिर भी जब वो हाथ ऊपर कर देता है ना, सरेंडर कर देता है ना, तो हमारे व्यवहारिक जीवन में भी ऐसा है, तो इनके दरबार में तो कुछ उल्टा सीधा होने का चांस ही नहीं है मेरे भाई। हाँ, कबूल कर लो, क्या प्रॉब्लम है भाई, पकड़ के क्यों बैठे हो, कबूल कर लो ना, आपके साथ कुछ हो रहा है ना, ऐसा लग रहा है ना, कबूल कर लो, मैंने गलती की है, ये हो रहा है तो समझ लो आपने गलती की है 200% की है। वाई यू, लोग बोलते हैं वाई मी, इट इज बिकॉज यू हैव डन सम ब्लंडर देयर, वाई मी, डोंट से वाई मी, से सॉरी, थैंक यू, मैंने, मुझे माफ करो, मैंने कोई गलती की है, आज मुझे नहीं पता है क्या गलती की है, याद भी नहीं है क्या गलती की, लेकिन जब ये मेरे साथ हो रहा है तो मैंने गलती की है, मैं माफी चाहता हूं, मुक्त करो, मुक्त करो। कैन यू डू दिस? अरे इमीजिएटली बाहर निकलोगे भाई, रास्ता बहुत सीधा है, सिंपल है, इमीजिएटली माफी को हमेशा माफी मिलती है। माफ करो, मुक्त करो, माफ करो, मुक्त करो, परम मुक्त करो, ये रोज रोज का झंझट ही नहीं चाहिए, ये क्षण क्षण की झंझट ही नहीं चाहिए, परम मुक्त करो, ये हमको हमेशा के लिए मुक्त कर दो। आप सातों के शरण में, समर्पण में, आप जो कहोगे मैं करने के लिए तैयार हूं, हमेशा के लिए मुक्त होना है बस। ये बार बार ये चोला चचलाना, ये करना, वो करना, स्ट्रगल करना, ये क्या चीज है, क्या लगा रखा है, मुझे हमेशा के लिए मुक्ति चाहिए, कृपा करो, कृपा करो, बस उसी रास्ते पे मैं डटे रहूं, कुछ भी करने के लिए तैयार हूं। आर यू रेडी? समझ में आया? कितना सिंपल है, अभी ये कृपा लेना देना खत्म, सेकेंड स्टेज, ये स्टेज वन था, अब सेकेंड स्टेज, सात निर्णय लेने हैं, और वो सात निर्णय आपके छह पराक्रम वाले निर्णय है। जो मेरे साथ होता है इसके जिम्मेदार, जो मेरे साथ होता है इसका जिम्मेदार मैं हूं।
मैंने अभी बोला ना कि जो मेरे अगर तकलीफ आती है कुछ भी आता है किसी के ऊपर ढकलपंथी करने का धंधा बंद कर दो। आपको दिख रहा है कि इसने मेरे बारे में ऐसा बोला था ऐसा किया था, आपको 100% मालूम है 500% मालूम है, फिर भी उसके ऊपर दोष मत लगाना। वो एक प्यादा है, चेस बोर्ड का एक छोटा सा प्यादा है, निमित्त है, निमित्त है। वो बेवकूफ है, अपने आप को निमित्त बना रहा है। आप ऐसे निमित्त को भाव मत दो। आप ऐसे निमित्त को, जैसे आपने कहा तूने किया, दैट मींस आपने उसको भाव दिया। उसको पता चला कि उसके कुछ करने से आपको कुछ होता, तो आपने अपनी, जैसे आप दूसरे के ऊपर आरोपण करोगे एलिगेशन करोगे तो आप मजबूत बनते हो कि वीक बनते हो? तो क्यों बन रहे हो मेरे भाई? भगवान कहते हैं मेरे मार्ग में आए हो, एक ही काम सीख लो, जो मेरे साथ होता है इसका जिम्मेदार अगर मैं हूं तो मैं उसको सुधार सकता हूं, अगर दूसरा है तो मैं उसको नहीं सुधार सकता। अगर मैं हूं तो मैं अपने आप को सुधार सकता हूं, अगर कोई दूसरा है तो मैं उसको सुधार नहीं सकता। डू यू ऑल एग्री? ये पराक्रम नंबर वन, पराक्रम नंबर वन। पराक्रम नंबर टू, सबको नमो नमो शिवमस्तु, नमो नमो शिवमस्तु सर्व जगत, नमो जिराणम नमो जिराणम नमो जिराणम नमो जिराणम। हर व्यक्ति को, हर वस्तु को, कोई भी वस्तु हो आपके जीवन में, सबको नमो जिराणम बोल के यूज करना। हर परिस्थिति को, कोई भी एनवायरमेंट में जाते हो आपको मालूम है यहाँ कौन क्या करेगा मालूम नहीं है, तो नमो जिराणम, उस सातों का शरण लेकर जाओ। कोई भी कहीं भी जाना है सातों का शरण लो, वो सात आपके साथ है। हाँ? वो क्या बोलते हैं बाउंसर्स? नहीं अभी नया वो शब्द बोल, बाउंसर्स। बॉडीगार्ड तो नमालोए होए, बाउंसर के होए जोयाज के नहीं, सलमान खान नहीं आजू बाजू फरता हो बाउंसर हम, एनी चाल के भी आम आम चाले आ अदृश्य बाउंसर्स। आ बाउंसर तो कहीं नहीं एनी सामे भाई, ये बाउंसर कुछ नहीं है, ये साथ जो है ना अद्भुत है और हमेशा है। आज आपने रिलेशनशिप बांध लिया तो अनंत काल तक आपके साथ है। ये शरीर खत्म हो गया लेकिन आपकी फ्रेंडशिप जारी रही। बोलो ऐसी फ्रेंडशिप चाहिए? हाँ, ये शरीर के साथ उसका संबंध नहीं है, आपके रूह के साथ उसका संबंध है, आपकी आत्मा के साथ संबंध है। ये सातों का संबंध आपके शरीर के साथ बिल्कुल नहीं है। आपको वो अपनी रूह से, आपकी रूह को चाहते हैं, आपको प्रोटेक्ट करते हैं। समझ में आया कि नहीं आया? आ रहा है कि नहीं, अंदर घुस रहा है कि नहीं? हाँ, तो ये ऐसे सात बंदों को साथ में रखो भाई, जो आपको भवो भव तक है? भव भव मड़ जो तमारु शरण, भव भण जो हमारू शरण, तमारा शरण मा, तमारा शरण मा, ओ मुझ नमन। Thank you.
रोजू स्मरण भव भव मणजो अमारू शरण भव भव मणजो अमारू शरण तमारा चरण ऐसा स्मरण करो, ये हमारे अनंत काल के साथीदार है. एंड दिस इज द ओनली टाइम यू कैन मेक फ्रेंडशिप. इफ यू मिस फ्रेंडशिप ऑफ दिस सेवन यू आर नोवेयर, यू आर नोवेयर. अगर ये सातों के साथ आज आपने दोस्ती नहीं की तो आपका कुछ भी हो सकता है, और कर ली तो आपका बाल भी बाका नहीं होगा. आपका कोई कुछ नहीं कर सकता, सिर्फ इस जीवन में नहीं, आने वाले अनंत जीवन में कोई कुछ नहीं कर सकता. मेरे भाई, समय है तेरे पास, यू आर इन गोल्डन पीरियड. मानव जीवन तेरे पास है, आज पैदा हो जा, अपने आप को जगा ले. हाँ, जागृति पर्व है आज, जागृति का दिन है, जागने का दिन है. जाग जा और आज से जीना शुरू कर दे. इसीलिए आज का दिन है मानव जीवन जन्म महोत्सव, मानव जीवन जन्म महोत्सव. अभी बात रही निर्णय लेने की, सबसे पहला निर्णय लो कि मेरे साथ जो होता है उसका जिम्मेदार मात्र मैं हूं और कोई नहीं है. और ये सातों को मेरा दूसरा निर्णय, आज से मैं ये निर्णय लेता हूं कि मेरा जीवन समर्पित करता हूं इन सातों को. इन सातों के सिवा मेरा और कोई शरण नहीं है. ना मैं कोई भूतकाल को देखूंगा, ना कोई किसी गलतियों को देखूंगा, किसी की भी. मेरे साथ ये साथ है, मुझे किसी की गलती देखने की कोई जरूरत नहीं है. किसने क्या किया, क्यों किया, कैसे किया, मेरे को इससे कोई सरोकार नहीं. आई एम अबाउ दिस अद्भुत, मैं अद्भुत में हूं. I want to reach that apex of अद्भुत 100% वाला जीवन जीना है. और ये मेरे साथ है सातों, मेरा जीवन मैं अपना पूरा समर्पित करता हूं इस सातों को. और जब जब मैं बार बार भूतकाल में घुस जाऊं, मैं जब जब देखो, पहला निर्णय क्या है, मेरी जिम्मेदारी, मेरे साथ जो होता है इसका जिम्मेदार मैं हूं. दूसरा निर्णय क्या है, दूसरा निर्णय ये है कि ये सात की कृपा में ही रहूंगा, ये कृपा मुझे देंगे, मेरा जीवन उनको ही समर्पित है. आर यू क्लियर अबाउट योर थॉट? अरे किया कि नहीं, यहीं करना है, घर पे जाके हो ही नहीं सकेगा. यहां ही ये सात निर्णय लेने हैं आपको, आज और अब भी ये पराक्रम करना है. ये मानव जीवन जन्म महोत्सव है, यहां पर आपको ये पराक्रम करना पड़ेगा. अगर करोगे तो तर जाओगे, और सोचोगे तो मर जाओगे. करोगे तो तर जाओगे, सोचोगे तो मर जाओगे. ये मरना निश्चित है आपका, अगर नहीं किया तो गए काम से. जितना जल्दी करोगे उतना जल्दी तर जाओगे. तो तीसरा स्टेप क्या है, इंस्टेंट कॉन्स्टेंट करेक्शन. करना क्या है, बार बार आप भूतकाल में जाओगे, बार बार नाराज होंगे. जब जब आप भूतकाल में जाओगे तब तब नाराज होंगे, और तब तक आपको पता चलेगा लफड़ा हो गया. तो आपका इंडिकेटर कौन है, आपको जगाने वाला कौन है, आपकी तकलीफें. तो उस तकलीफों से लड़ना नहीं है, उस तकलीफों को करेक्ट करना है. उस तकलीफों से लड़ना नहीं है, उस तकलीफों को करेक्ट करना है. करेक्ट करना है, इंस्टेंट कॉन्स्टेंट करेक्शन. उसका स्रोत कौन देगा, ये सात कृपा देगी. और कौन देगा, और कौन देगा, अभी आज मैं अभी जस्ट नाउ
आई एम अनाउंसिंग एंड ब्रॉडकास्टिंग दैट आज तक आपको जो व्हाट्सएप सेवा मिलती थी परम सुख जीवन विकास केंद्र आध्यात्मिक सेवा थी स्पिरिचुअल सेवा